नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टेक पे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ग्लिंटस BM सिरप के बारे में। इस सिरप के क्या उपयोग हैं, कैसे यूज़ करना है, फ़ायदे नुकसान पूरी जानकारी देंगे। फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें। फ्रेंड्स, इससे पहले बता दें कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं ग्लिंटस BM सिरप के बारे में। फ्रेंड्स, ये 100 ml की पैकिंग में आता है और ये वर्डेक्स फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। और इसकी MRP की बात कर लें तो फ्रेंड्स, इसकी मार्केट प्राइस 87 रुपये 97 पैसे है। ग्लिंटस BM सिरप फ्रेंड्स बहुत ही मशहूर सिरप है और हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये खांसी, कफ इन सब में बहुत ही लाभदायक है। गले में इन्फेक्शन, कफ इन सब को बहुत ही जल्द ठीक कर देता है। फ्रेंड्स, खांसी चाहे जैसी भी हो, इस सिरप को लेने से बहुत ही जल्द आराम हो जाता है। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें टर्बुटालिन सल्फेट और ब्रोमेक्साइन हाइड्रोक्लोराइड होता है। फ्रेंड्स, टर्बुटालाइन वायु मार्ग की दीवारों में मांसपेशियों को आराम पहुंचाने का काम करता है। यह वायु मार्ग को खोलता है। ब्रोमेहेक्सिन कफ को पतला करता है और खांसी में आराम देता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतर फार्मूला है कफ और खांसी को दूर करने के लिए। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो एक एडल्ट व्यक्ति 5 ml दिन में 3 बार ले सकते हैं, या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। फ्रेंड्स, इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से राय ज़रूर ले लें क्योंकि उम्र के हिसाब से डोज अलग अलग होती है। और फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस सिरप को लेने के बाद सर दर्द, घबराहट, एलर्जी, चक्कर आना, उल्टी की समस्या, पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द या दस्त की समस्या हो सकती है। तो इस तरह की अगर कोई भी समस्या हो रही हो तो इस सिरप को बंद कर दें और अपने डॉक्टर से परामर्श ले लें। फ्रेंड्स, इस सिरप को लेने के बाद शरीर में आलस और हल्की नींद भी आ सकती है। तो इस सिरप को लेने के बाद वाहन चलाने से बचें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी ग्लिंटस BM सिरप के बारे में। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।